Hello dear students, welcome back to Vivian online class. So students, let's start our English class. So students, in our previous video we have done exercise of phonic sound of I. Phonic sound of I की एक्सरसाइज जो आपकी बुक में पेज नंबर 16 पर दी हुई है बेटा, वो हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट की थी। वन एक्सरसाइज हमने कंप्लीट कर ली थी, है ना। अब सेकंड एक्सरसाइज हम कंप्लीट करेंगे आज, जो पेज बुक में आपकी पेज नंबर 16 पर दी हुई है फोनिक साउंड ऑफ आई की, है ना। तो उसमें का क्वेश्चन क्या है, देखिए, मैच द वर्ड्स ऑफ द सेम साउंड। देखिए इस साइड में कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, इस साइड वर्ड्स लिखे हुए हैं, तो हमें क्या करना है बेटा, इनका सेम साउंड के वर्ड से इनको मैच करना है। पहले इसको रीड करेंगे हम अच्छे से, इसमें साउंड के सारा कुछ सेम ही साउंड उसकी होनी चाहिए, उसके सामने वाले को इससे हमें मैच करना है। ओके, सो लेट्स सी। फर्स्ट देखिए, DISH डिस, डिस आई साउंड आ रहा है, डिस, और इसमें आई के बाद में क्या है, SH, डिस। तो इसका सेम साउंड वर्ड हमें फाइंड करना है। तो आप देखिए कहाँ है, काइट इसमें नहीं है, साइट मैच नहीं हो रहा, विश, WISH विश। देखिए इसमें भी SH है और इसमें भी SH है, तो सेम साउंड वर्ड होगा ना, डिस विश। सेम साउंड आ रहा है तो इसको हम इससे इसको विश से मैच कर देंगे। ओके, नाउ सी नेक्स्ट, RING रिंग, RING रिंग। अब देखिए इसमें क्या है, आई के बाद में NG, RING रिंग, ऐसे ही साउंड आनी चाहिए सामने वाले में। तो देखिए काइट नहीं आ रही, साइट नो, विश हमने मैच कर दिया, माइट नो, WING विंग। देखिए इसमें भी ING है और इसमें भी ING है, रिंग विंग, रिंग विंग, सेम साउंड है तो इसको हम मैच कर देंगे। ओके, नाउ सी नेक्स्ट, RIDE राइड, RIDE राइड, DE है लास्ट में, RIDE राइड। इसका सेम साउंड फाइंड करेंगे, काइट नो, साइट नो, विश मैच कर दिया, माइट नो, विंग मैच हो गया, HIDE हाइड, HIDE हाइड। इसमें भी DE है लास्ट में और इसमें भी DE है, राइट हाइड, राइट हाइड। ठीक है, तो इसको इससे हम मैच कर देंगे। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, BITE बाइट, बाइट आई साउंड आ रहा है और लास्ट में ये क्या है, TE बाइट। तो यहाँ देखिए KITE काइट, इसमें भी T है और आई साउंड आ रहा है, काइट बाइट, बाइट काइट आ रहा है, तो इसको हम इससे मैच कर देंगे। ओके, नाउ सी नेक्स्ट, RICE राइस, RICE राइस, लास्ट में क्या है, CE आई के बाद में, तो सेम साउंड वर्ड फाइंड कीजिए, राइस माइस, MICE माइस। देखिए CE है ना इसमें, MICE माइस, तो राइस को माइस से मैच कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, FIGST फाइट, इसमें क्या है, GST, FIGST फाइट, तो फाइंड कीजिए इसका, राइट तो हमने मैच किया, SIGST साइट, इसमें भी देखना GST है और इसमें भी GST बेटा दिख रहा है ना आपको, तो फाइट साइट, SIGST साइट, तो फाइट को हम साइट से मैच कर देंगे। ओके, समझ में आ रहा है ना बेटा, इसकी साउंड हमें मैच करनी है, साउंड देखना है। लास्ट है FILE फाइल, इसमें देखिए क्या है, LE, FILE फाइल, और ये देखिए MILE माइल, फाइल माइल, इसको इससे मैच कर देंगे। इस टाइप से आपको ये एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है। साउंड फाउंड करना है, आपको साउंड देखना है कि इसमें कौन सा साउंड आ रहा है, फिर उसके जो सामने वाला वर्ड है उसका भी सेम साउंड ही होना चाहिए, उससे आपको मैच करना है। तो बेटा ये एक्सरसाइज आपको बुक में ही कंप्लीट करनी है, अच्छे से अंडरस्टैंड करके। ओके स्टूडेंट्स, स्टे होम, स्टे सेफ एंड थैंक यू।